Please stop the bus. दादा ठंडा करो, शांति से बैठो तो शांति से बैठो। दूसरी भी आ गई। वो दो निकल गई। देखो कभी आएगी तो ऐसे लगे लगे, और नहीं तो 15 मिनट इंतजार करना पड़ा। अच्छा यहाँ से रामा देवी का किराया कितना लगता होगा? इतना है। यहाँ से रामा देवी कितने बजे जाती है? जाएगी भाई, कॉलेज में जाएगी, सबर करो, सब जाएगी। Please stop the bus.